आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल SCM टाइपिंग पे। तो दोस्तों आज का हमारा टाइपिंग का डे रहने वाला है सेकंड। तो दोस्तों आज हम टाइपिंग करेंगे टाइपिंग बाबा पे। दोस्तों मैंने भी काफ़ी लोगों के मुंह से सुना है कि आप नॉर्मली जब किसी सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग करते हो तो आपकी स्पीड अगर वहाँ 40-45 आ रही होती है, पर टाइपिंग बाबा पे जब आप टाइपिंग करते हैं तो वहाँ आपकी स्पीड एक्यूरेट और कम हो जाती है। तो दोस्तों चलिए आज हम ट्राई करेंगे टाइपिंग बाबा को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने ये अभी टाइपिंग बाबा इंटरफेस खोल लिया है। तो दोस्तों हम टाइमिंग यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे 10 मिनट। और सबसे बड़ी दोस्तों इसमें बात नहीं हमारी ये रहेगी कि हमारी कमांड रहेगी हमारी अभी एक्यूरेसी पे, क्योंकि दोस्तों अभी हमें कंफर्म नहीं हुआ कि हमारी ऑन स्क्रीन टाइपिंग होने वाली है पेपर पे टाइपिंग होने वाली है। तो दोस्तों अभी हम ऑन स्क्रीन टाइपिंग करेंगे। अगर जैसे कि हमें आगे मालूम पड़ेगा कि अभी पेपर पे टाइपिंग हो रही है या फिर क्या नाम ऑन स्क्रीन हो रही है, तो दोस्तों फिर हम उस प्रकार से भी करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अभी मैंने टारगेट अपना फिक्स किया है कि मैं अभी 15 दिन ऑन स्क्रीन टाइपिंग करूँगा, उसके बाद से मैं पेपर पे टाइपिंग के लिए आ जाऊँगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे भी यहाँ पर अभी टाइपिंग स्पीड जो आई है वो आई है 37 वर्ड पर मिनट और एक्यूरेसी दोस्तों रही है मेरी 97.12। तो दोस्तों इसी प्रकार से मैं भी टाइपिंग प्रैक्टिस अपनी करता रहूँगा ताकि मेरी भी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज हो सके। इसको मैं 45 to 50 लेकर के जाऊँगा ताकि मैं टाइपिंग वहाँ क्वालिफाई हो सकूँ। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।